अरे ये कौन सा गाड़ी है जो बिना वजह घूम रही है? इसको चोर ले जा रहे हैं क्या? सच में यार, यही वो गाड़ी है जो चोर ले जा रही है। ले उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। और इसका तो पापड़ बन